Hello guys, today I'm starting a no gas no problem series and today on the menu we have chicken curry। के लिए मैंने चॉपिंग पहले ही कर ली थी और फिर मैंने डाला मस्टर्ड ऑयल, मिर्च एंड प्याज। उसके बाद मैंने चिकन ऐड किया, उसमें नमक डाला और थोड़ी देर उसको लेड को बंद करके रख दिया। फिर मैंने टमाटर डाला और बेसिक मसाले जो आप लोगों को पता ही है वो डाले और मैं कैप्शन में मेंशन कर दूँगी अगर किसी को चाहिए। उसके बाद फिर मैंने उसको ढक के पकाया थोड़ी देर और उसके बाद पकने के बाद मैंने उसमें डाल दिया पानी और फिर उसको थोड़ी देर ढक के पकाया और उसके बाद बीच बीच में आपको चेक करना है कहीं वो जल ना जाए। उसके बाद मैंने उसमें डाला कोरिएंडर लीव्स, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और वाला आवर फूड इज़ रेडी, सर्व एंड एन्जॉय। दैट्स इट फॉर टुडे, सी यू इन द नेक्स्ट एपिसोड।